Hey all, good evening and Saturday evening, and we have Indo Fusion joining us today. We have Sanjay and Suraj joining us, and they're a rock band, okay, indie rock band and a pop band, and they're joining us from Delhi. And they've been traveling. They're doing a lot of concerts across, and they've done hundreds of concerts, large corporates, large gatherings. Pretty famous with their fusion, pretty famous with the Bollywood numbers they've chosen on the stage. Pretty interesting team, which can make sure that the doesn't matter what is the number of audience out there, but they want to ensure that they all charged up and they stand up and dance. So that's the energy this particular band plays in. They're also here to play some mesmerizing music for us, so we'll get to know them well. We'll play some music, we'll play the video of some of their, from their YouTube channel, and also connect with them well. So thanks a lot, Suraj and team, for joining us today. Hello. So, how did you guys choose the name, Indo Fusion? Fusion, it's a contemporary word, and I am, so inspired by a band called Fusion, and that's from Pakistan. It's a Pakistani band, but उन लोग का म्यूजिक हम लोग मतलब when I was in school, so I used to listen lots of songs by Shofqat Amandali and Fusion. So जैसे जैसे हम लोग बड़े हुए जर्नी स्टार्टेड एंड म्यूजिक म्यूजिक थोड़ा शुरू हुआ देन वी थॉट कि जब भी कुछ ऐसा म्यूजिकल कुछ भी करेंगे लाइक बैंड या कोई कोई चीज तो दैट फ्यूजन हैज टू बी देयर तो आई आई थॉट कि इंडो इंडियन फ्यूजन सो इट्स लाइक दैट इंडो फ्यूजन Superb. Thanks, Suraj and Indo Fusion team, for joining the Sneha Studio. And Sneha Studios is an initiative by Sneha Arts. Dr. Snehalata Prasad is the art collector, and she is also very keen in driving some of these activities related to music, dance, literature, and most importantly, getting the artists closer to the population or the people who are on social media. So this is our small initiative. So we heard a lot about it, lot about you, especially we heard that you got really famous through the reality show. Can you talk about what happened there? See a reality show is it's not that real but yeah it gives you name and everything वो था it's long back when I was in when I completed my college then I got up in top 30 of Indian Idol 6 2012 में पार्टिसिपेट किया था मैंने सो जर्नी वॉज रियली गुड एंड वहां से काफी सारी चीजें सीखने को मिली एंड तब से लेकर अभी तक बस सीख ही रहे हैं एंड पूरी लाइफ सीखते रहेंगे इंडियन आइडल वो जर्नी वॉज रियली गुड उसके बाद हम लोग का जो बैंड है इंडो फ्यूजन हम लोगों ने एज अ बैंड पार्टिसिपेट किया था एक शो आता है स्टार प्लस में दिल हिंदुस्तानी तो उसमें हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया था एंड वी मेड इट अप टू टॉप 25 सो वो भी एक अच्छा एक्सपीरियंस था बट ज्यादातर हम लोग अपने ओरिजिनल सॉन्ग्स और मैशअप्स के लिए ज्यादा हम लोग को लोग पसंद करते हैं हर चीज के लिए Okay, so how do you दैट्स select अप them? What songs? Is it a team effort, or is it Suraj, who selects the song? ये करेंगे? कैसे choose करते हो कि about the next song? नो नो इट्स अ टीम कॉल पूरा टीम हम लोग बैठते हैं एंड होता है ना कि एक अंदर से कि मुझे ये जानना पसंद है या मुझे इस टाइप का म्यूजिक पसंद है मुझे इस टाइप की चीजें पसंद है तो कुछ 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 सॉन्ग्स होते हैं जो गिटार ओरिएंटेड होते हैं मतलब गिटार का ज्यादा यूज होता है जिनमें कुछ कुछ सॉन्ग्स होते हैं जो ड्रम्स ओरिएंटेड तो उन सबको बैलेंस करते हैं क्योंकि ड्रमर बेसिस्ट एंड इलेक्ट्रिक गिटार कीज ये सारी चीजें हम लोग के बैंड में होती हैं यूज तो इस तरह से कुछ डिजाइन करते हैं कि सॉन्ग लिस्ट से मैं ये सारी चीजों का अपना अपना एक पार्ट रहे कि सब सबका अपना अपना एक फ्लेवर रहे तो कुछ मतलब सबका मिक्सअप है मतलब अकेले का कोई किसी का डिसीजन नहीं है इट्स अ टीम वर्क एक्चुअली Can you introduce your team, Suraj? Because it's just not two of you. There are other people. So can you introduce the person beside you and the other team members? We would love to know them well. And how did this team form? ये कहाँ कहाँ आके they got connected and this team got formed. Actually, me. This is my drummer and my younger brother too, Oh, wow. Sanjay.
So we started this thing, this Indo Fusion in 2013. हम दो उन्होंने इसको स्टार्ट किया था. देन फिर और लोग आते रहे, जुड़ते रहे. सो देर इज अ बॉय इज अ गिटारिस्ट, बहुत अच्छे गिटारिस्ट हैं. बहुत मतलब काफी और लोगों के साथ भी प्ले कर चुके हैं. एक्चुअली हम लोग सबसे पुराने मेंबर हैं इस टीम के. उसके बाद कुछ कुछ टीम मेंबर चेंज भी होते रहे बीच में, बट अब काफी हद तक फिक्स्ड अप है. एक बंदा है देहरादून से जो हमारे साथ बेस प्ले करते हैं, मिस्टर मैरी मार्टिन. अभिषेक थापा है जो लीड गिटार प्ले करते हैं. और हिरेन है बॉम्बे से, वो कीज प्ले करते हैं, वो प्रोग्रामिंग भी करते हैं, कीज भी प्ले करते हैं. तो अभी तो सारे यहाँ वहाँ है, बस सिर्फ दो ही हैं हम लोग. एंड आपको जितने भी हम लोग को लोग देख रहे हैं, आई प्रॉमिस कि दो लोगों में भी आपको बहुत मजा आएगा. एंड आई विल मेक श्योर कि आप लोग इंजॉय करें ये सेशन. Superb. Since this event, this particular session is more about music, I would love to, play one of the music videos of Indo Fusion and, then slowly get on to the move of, some live music and let them, see, how they perform. So here is a, quick video of their performance. कभी ऐसा लगता है कि दिल में एक राज है, जिसे कहना चाहूं पर मैं कह पाऊं ना. आंखों ही आंखों में कह जाती है जो, ये खामोशियों की कैसी ज़बां. मैंने सुना जो ना उसने कहा, क्या ऐसा ही होता है मेरे खुदा, मुझे इतना बता, क्या ऐसा ही होता है प्यार. नर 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 ऊंची ऊंची डी है काले जी मेरी, वो देखी माने माँ. कल बजमूरूली बना ऊंची ऊंची डी तेरो मेरो बिना तेरा निरहिंदु निरहिंदु तु बिना दियो बाती सी जो तेरो मेरो बिना तेरा निजिंदु निजिंदु तु बिना माची पानी सी जो Wow, this is superb. So, how many languages you did mash up with, Himachali, and what were the other languages? The one from we belong, Uttarakhandi language. Actually, that's not a language; it's a dialect. Okay. So, two regions are Kumaon and Garhwal. Two Uttarakhand mein two regions are Kumaon and Garhwal. So, वहाँ तो वो दोनों जगह के हम लोगों ने गाने उठाए. The first one is Kalavaji Muruli is Kumaoni one. जहाँ से हम लोग हैं. अदवान ये जो अभी चल रहा है ये गढ़वाली सॉन्ग है. तो और एक हिमाचली हम लोगों ने इसमें फोक रखा. मेरा मन तो एक गुजराती रखने का भी था, ओके, क्योंकि फ्लेवर ऑफ इंडिया वाला जो एक फील था, बट उतना टाइम नहीं मिला हम लोग को, गाना और लेंदी हो रहा था. बट डेफिनेटली फ्यूचर में हम लोग ऐसा कुछ करेंगे कि
पूरे सारे जितने भी हम मैक्सिमम स्टेट के छोटे छोटे क्लिप्स, छोटी छोटी इसमें अब चीजें, एक्चुअल फ्यूजन एक्चुअल मतलब दिखेगी। फ्यूजन दिखेगी, हाँ इंडो फ्यूजन का मीनिंग आए, तो वो पक्का हम लोग करना चाहेंगे इन फ्यूचर। सुपर पिया, आई हैव सीन यू नो आई हैव हर्ड अमित त्रिवेदी इज वन ऑफ द कंपोजिशन वेयर यू नो ही ब्रिंग्स इन यू नो आज फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स ऑफ दिस थिंग यू नो ऑसम ऑल द बेस्ट विद दैट। सो आज हमारे लिए क्या है यू नो व्हाट इज देयर फॉर द ऑडियंस फ्रॉम यू लाइव वेयर वी कुड सी यू परफॉर्म एंड यू नो नॉट ओनली द म्यूजिक बट यू नो योर टोन बिकॉज इट्स वेरी सूथिंग। आई हैव हर्ड यू नो कपल ऑफ सॉन्ग्स फ्रॉम योर यूट्यूब चैनल really soothing. I love the locations. I love the way you've chosen the songs. Definitely soothing. वी आर फ्रॉम उत्तराखंड, तो उत्तराखंड एक अपने आप में एक ब्लेस्ड है जगह। वी रियली फील ब्लेस्ड कि इतनी खूबसूरत जगह में, तो मैंने चाहा कि जरूर शूट करके पूरी दुनिया देखे कि खूबसूरत है वो जगह। एक लकीली काफी अच्छे आर्टिस्ट मतलब सबके चहेते रह चुके हैं, और अभी भी मतलब ही इज लाइक अमेजिंग, वन ऑफ आर फेवरेट आई कैन से। तो उनका ही गाना मैं स्टार्ट करना चाहूंगा उससे। सुपर प्लीज। Wow, superb. You know, we have compliments rolling in. Arshu, you know, says, wow, super outstanding and lovely song and music. Prem Singh ji Thank bol rahe hain, like you're covering other creative arts. This is for the studio, you know, encouraging other this thing. So, Yes. yeah, Arshu is again saying Indie Rocks Brothers nailed it. Okay, lovely song and best wishes. So, Thank you. great. So, you know, out of, you know, a lot of Bollywood songs which you play, you know, from the movies, latest, you know, in the events which you did, what is the most asked, you know, song and which you really love, you know, singing for people from the movie? From the movie, actually there are few songs जिनके बिना शो पूरा नहीं होता कोई भी, तो ओके दिस इज वन ऑफ देम। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी हो गया, संभालो मुझको
ओ मेरे यारो संभलना मुश्किल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो संभलना मुश्किल हो गया। दिल में मेरे ख्वाब तेरे तस्वीर जैसे हो दीवार पे, तुझ पे फिदा मैं क्यों खुदा, आता है गुस्सा मुझे प्यार पे। मैं लुट गया मन के दिल का कहा, मैं कहीं का ना रहा, क्या करूं दिलरुबा, चला ये जादू तेरी आंखों का, मैं तेरा बस हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया। Superb. So, who's that person? Who's that with gulabi aankhe? Whom are you visualizing and singing this? My guitar and nothing, Okay. no one actually. Do you miss a female artist in your team who can actually sing along? Because यहाँ पे क्या हो रहा है, both sides of the duet, you will have to manage and sing. So ऐसा कभी लगता है कि you also need help with female artist? ऐसा कई बार लगता है, कई बार नहीं भी, डिपेंड्स एक्चुअली व्हाट काइंड ऑफ माहौल एंड सॉन्ग लिस्ट आई एम गोइंग विद। Okay, so if you have to describe your team members in one word each, how would you do that? Just one word, you have to describe them. I would say good musicians, good souls. Now each one with one, so Sanjay in one word and the rest of the team in. Sanjay is creative, talented. Okay, Suraj. Performer, Okay, the other team members with their names. guitarist is like is like master. I mean, he knows everything. उनको सब पता है कि थ्योरी है प्रैक्टिकल, सो वो हमसे सीनियर भी है, सो ही नोज एवरीथिंग। एंड बेसिस्ट, फॉर बेसिस्ट मैं कहूंगा कि वो भी मतलब थोड़ा मतलब बहुत बहुत फनी है, इज वेरी फनी, मतलब बहुत मजाकिया वाला सीन है उनका। एंड अनदर गाय जो कीबोर्डिस्ट है, जो बॉम्बे से है, हिरेन, वो बहुत ही ज्यादा चंचल जिसको बोलते हैं ना, ये क्या है, ये क्या है, वहां क्या है, उधर क्या है, यहाँ क्या है। वो अगर उसे परफ्यूम भी खरीदना होता तो 1 महीने से वो हर इट्स हर हर स्टोर पे जाके हर परफ्यूम को नोट करके रखता है कि ये ऐसा था, ये ऐसा था, ये ऐसा था। फिर वो 1 महीने बाद डिसीजन लेगा कि मुझे नहीं, इन सब में से ये अच्छा है, ये खरीदूंगा। वाओ सुपर्ब. सो ये फ्रॉम द एंटायर टीम हु इज द वन हु कैन मेक समबडी डांस, बिकॉज अपार्ट फ्रॉम सिंगिंग यू यू नीड टू ऑल्सो डांस सो दैट दी audience who are sitting in front of you can also catch up with you and then start, because everywhere ये common tendency है इंडिया में, where we wait for somebody else to start and then हम लोग शुरू करते बिल्कुल हैं, especially with large concerts. So इसमें आपके team members में कौन है, who is the one who does that? बिल्कुल। वैसे मतलब ये कोई भी नहीं है, बट कई बार मुझे करना पड़ता है ये, क्योंकि मैं जब परफॉर्म करता हूँ तो मुझे तब मजा आता है जब सामने वाला भी इन्वॉल्व हो उसमें। तो कई बार मुझे पता लग जाता है कि दे एंजॉयिंग, बट उनको एक ऐसा किक चाहिए बीच में कि यार एक ही उठ जाएगा तो सब चले जाएंगे, ओके. तो फिर एक को उठाना है या फिर ऐसा कुछ, वो मुझे ही करना पड़ता है कई बार। हरीश राव जी सेइंग यू गाइज आर अमेजिंग, दैट्स अ कॉम्प्लीमेंट फ्रॉम हिम. एंड फ्रेंड्स, इफ यू हैव एनी रिक्वेस्ट फॉर इंडो फ्यूजन टू परफॉर्म समथिंग रिलेटेड टू बॉलीवुड सॉन्ग, योर फेवरेट सॉन्ग, फील फ्री टू आस्क इन द कमेंट्स एंड वी विल रिक्वेस्ट दैट. सो
Now talking about somebody, you know, coming up to dance. So what is a song which you use to, you know, make sure the audience is dancing for your tunes? Many songs. One is reggae. It's an old song, but उसको थोड़ा हम लोगों ने चेंज किया था, तो इसमें काफी लोग इसको पसंद करते हैं, ये वाला वर्जन. Yeah, please. मस्ताना प्यार मेरा दीवाना, रूप तेरा मस्ताना प्यार मेरा दीवाना, भूल कोई हमसे ना हो जाए. रूप तेरा मस्ताना प्यार मेरा दीवाना, भूल कोई हमसे ना हो जाए. रात नशीली मस्त सुना है आज नशे में सारा जहां है. रात नशीली मस्त सुना है आज नशे में सारा जहां है. हाई शराब भी मौसम बहकाए, रूप तेरा मस्ताना प्यार मेरा दीवाना, भूल कोई हमसे ना हो जाए. Wow, superb. So your best fusion number, where you know it is owned by you, it is created by you, and it's not from a Bollywood you know movie, but it's the team's creation. Thodi jhalak uski. Sure. Actually, this is not our original one, but ye Bollywood se nahi hai gana. Jo log bahut बहुत पसंद करते हैं इसको. दिस इज बाय द ग्रेट उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब, जो काफी लोगों ने नया नया वर्जन कर लिया है, तो हमने भी इसका एक वर्जन किया है, तो लोग काफी पसंद करते हैं. शैल आई गो फॉर दिस? यस प्लीज. Take this one. Sit down.
Like for the live shows and something like this. बहुत सारी जगह हैं, पब्स में हम लोग बहुत सारी जगह कर चुके हैं, क्लब्स में हम लोग कर चुके हैं, कॉर्पोरेट के लिए कर चुके हैं, प्राइवेट इवेंट्स के लिए कर चुके हैं, कॉलेज कॉलेज फेस्टिवल्स कर चुके हैं, पब्लिक फेस्टिवल्स कर चुके हैं, बहुत सारी चीजें हैं। बट सबसे अच्छा जो हमारा पर्सनल ऐसा मानना है और हम लोग को जो मजा आता सबसे ज्यादा परफॉर्म करने में वो है कॉलेज कॉलेज फेस्टिवल्स, कॉलेज गिग्स में बहुत ज्यादा मजा आता है, और जो पब्लिक फेस्टिवल्स होते हैं उनमें भी बहुत मजा आता है। तो दो ये कैटेगरी हैं जिनमें आर्टिस्ट खुद बहुत ज्यादा एंजॉय करता है परफॉर्म करते हुए, अदरवाइज वो वाली फील आ जाती है कि वी हैव गिवन यू यू नो दैट योर मनी और यू नो आपको 2 घंटा करके जाना है, ये वाली फील आती है बाकी जगह पे। बट नहीं, ऐसा नहीं, अब एवरीबडी यू नो हर कोई लाइव म्यूजिक को बहुत पसंद करते हैं आज के टाइम में। आप जहां भी प्ले करो तो आपको 50% ऑडियंस, अगर बहुत बुरा हालत भी है तो भी 50% ऑडियंस आपको ऐसे मिल जाती है जो चेयर अप करती है, और साथ में बहुत मजा आता है परफॉर्म करने। ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बिल्कुल बिल्कुल। Even we missing that, you know, हम लोग को खुद लग रहा है। See, what we do generally, अगर हम लोग को कोई गाना recreate या फिर कभी ऐसा लगता है कि we should do a you know different version of the original one, whenever we feel that, तो हम लोग अपने jam room में होते हैं, everybody is sitting you know एक दूसरे के सामने with their instruments, so what we do, we play the song अपने style में, सबसे मतलब I sing it और सब लोग we start playing together, तो होता ही है कि अपने आप कुछ कुछ चीजें ना बनते रहती हैं, फिर लास्ट में कहीं पे कुछ ऐसा लगा कि किसी का पार्ट ज्यादा हो रहा है या कोई चीज, हर कोई इसी मन से प्ले कर रहा होता है कि उसमें कुछ नया करना है, तो सबसे पहले तो ओरिजिनल कंपोजिशन को भूल जाते हैं कि क्या बजाया उसमें, बस उसकी बॉडी रखनी है, मतलब एक बिल्डिंग है तो उसमें सिर्फ उसका शेप रहना चाहिए, बाकी पेंट वेंट ग्लासेस क्या से लगने वो सब हमने करने, ये सोच के हम लोग आगे करते रहते, फिर छोटे मोटे चेंजेस होते हैं ज्यादा नहीं, क्योंकि एक साथ अगर आप काफी टाइम से प्ले करने लग जाते हो तो एक दूसरे की चीजें समझ में आ जाती हैं कि यार आई थिंक ये वाला पार्ट सही जाएगा इसके साथ, तो वो काफी ज्यादा आपस में अंडरस्टैंडिंग है कि चीजें ऊपर नीचे कम करनी पड़ती है, बट या थोड़ा बहुत करेक्शन करके इट कम्स यू नो विद अ गुड रिजल्ट ऐसा कुछ। So Adlin, thanks for letting me know. So I was on mute while they were performing. So, you know, my voice is back now. So, Indofusion, what's up next? What any song that, you know, raises the blood pressure? Josh wala song, just me, you know, something which has got a lot of energy for youth. Just allow me, please.
थोड़ा एनर्जी जिस पे फील हो सबको, थोड़ा पावरफुल काइंड ऑफ म्यूजिक। सर जा देख लिया कहीं भी मेरे जैसा कोई नहीं है, हंसी नहीं सो दिन दुनिया घुमाम कहीं भी तेरे जैसा कोई नहीं। मैं तेरा जवाबी बस तेरी याद थी जो मेरे साथ थी, मुझको तड़पाती लाती सबसे प्यारी तेरी सूरत प्यार है बस तेरा प्यार ही। मैं तुझे सलाम बंदे मातरम। Awesome, awesome. I really loved the way you switched from one song to another one. Thank अभी ये बताओ सूरज एंड संजय, यू नो आजकल ना इवन यू नो सैड सॉन्ग्स विदाउट बीट्स बहुत मुश्किल होती है. आई मीन एवरी सॉन्ग हैज़ बीट्स, यू नो विदाउट अ बीट विदाउट अ ड्रम यू नो वो सॉन्ग भी बिकता नहीं है. तो कैन यू सिंग ए सॉन्ग विच इज़ अ सैड और अ स्लो सॉन्ग एंड यू नो समथिंग विच इज़ यू नो समबड़ी कोई बिछड़ गया या यू नो वो प्यार में जब दूर होते हैं स्टफ लाइक दैट वेर यू नो इवन विदाउट इंस्ट्रूमेंट यू कैन मेक समबड़ी फील सैड. ये बात आपने बहुत बहुत आज के टाइम के सबसे बहुत टफ बोली है, बट मैं ट्राई करता हूँ क्योंकि ये एक्चुअली हम लोग को भी काफी पसंद है कि हम इस तरह के सॉफ्ट गाने गाएं। और बट अभी थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि अगर मैं 5 गाने भी किसी कॉन्सर्ट में या किसी शो में गाता हूँ तो छठे गाने में कोई ना कोई और पर्सनैलिटी, प्लीज थोड़ा फास्ट कर दें, ये वाला डायलॉग जो है काफी बार सुनने को है ना। तो मेरा एक बहुत ही दिस सॉन्ग इज वेरी क्लोज टू माय हार्ट, तो ये आई एम सॉरी आई वाज डूइंग समथिंग, नो मैं प्रॉब्लम. शुरू करता हूँ। बहुत पुराना सॉन्ग है, बहुत पुराना है, मतलब मेरे से तो बहुत पुराना है लेकिन शायद कुछ लोग हैं जिन्होंने सुना होगा। बहुत सॉफ्ट इस पे गिटार रखूंगा मैं। जब तलक ना ये तेरे रस के भरे होठों से मिले, यूं ही आवारा फिरेगा ये तेरी जुल्फों के तले, गाए जाऊंगा यही गीत मैं तेरे लिए, जलते हैं जिसके लिए तेरी आंखें
धोखे दिए ढूंढ लाया वही गीत मैं तेरे लिए जलते हैं जिसके लिए दिल में रख लेना हाथों से ये छूटना कितना सुख है मेरा शीशे से भी टूटे ना कहीं गुनगुनाऊंगा यही गीत मैं तेरे लिए जलते हैं जिसके थैंक यू वाओ अमेजिंग वेरी वेरी सूथिंग थैंक यू ओके नाउ यू नो लेट्स गेट इनटू सम मूवमेंट ओके सैड सॉन्ग हो गया सो इफ सूरज और एनी ऑफ द टीम मेंबर्स आर यू नो सिटिंग नियर द बीच विद सम कैंपफायर एंड विद देयर लव्ड वंस तो कौन सा गाना चूज करोगे आग जल रही है और शाम को बीच पे हम लोग हैं सब लोग सारे लोग शाम की कोई लहर जैसे बह रही है कोई अंकही कोई अंसुनी बात धीमे धीमे कह रही है कहीं ना कहीं जागी हुई सी है यार कहीं ना कहीं कोए हुए से है मैं और तुम के बुम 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 पारा पारा बात मुश्किल के बुम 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 पारा पारा है खामोश के गुम सुम सी है निगाहें कहती रहती है निगाहें कि गुम सुम सी है ना ओ अजीब दास्तां है कहां शुरू कहां खत्म ये मंजिल है कौन सी ना वो समझ सके ना हम नहीं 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 ये बातें हैं पुरानी कैसी पहेली है ये कैसी पहेली जिंदगानी ला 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 पीले इसे इसमें नशा जिसने पिया वो हमने भी हंसा थैंक यू सुपर Okay, so what music video do you watch, Suraj? Which you can keep playing again and again, you know, never get bored. I generally play. I generally play on my YouTube. Like there are three four artists, John Mayer, ठीक है और Coke Studio. वो बहुत चलता रहता. Coke Studio एक ऐसा है. Not even John Mayer. Coke Studio एक ऐसा है जो मैं मतलब आप मेरा YouTube खोलेंगे कहीं मतलब मेरे फोन पे तो उस पे आपको प्लेलिस्ट वही दिखेगा वही म्यूजिक चल रहा होगा. Okay. What about you, Sanjay? मैं हर टाइप के सुनता हूँ म्यूजिक लाइक
जैसे कभी कोक स्टूडियो, ये जैसे आजकल मैं लेटेस्ट जो सुन रहा हूँ वो मैं डिफरेंट डिफरेंट जैसे फोक म्यूजिक है इंडिया का ना, तो अलग अलग हर जगह का मैं सुनते रहता हूँ, तो बंगाली, उत्तराखंड का फोक हो गया और हिमाचली फोक, ये सब। टॉकिंग अबाउट द फोक सॉन्ग, विच इज वन सॉन्ग यू ओरिजिनली गॉट इट टू लाइम लाइट, विच यू नो वॉज ऑलमोस्ट लाइक ओनली लिमिटेड टू यू नो द लोकल विलेजेस, बट यू नो यू गॉट इट ऑन टू यू नो सोशल मीडिया और यू नो टू यूट्यूब टू स्प्रेड इट अक्रॉस. वन फोक सॉन्ग फ्रॉम यू. फोक सॉन्ग एक्चुअली हम लोग ने काफी सारे फोक किए हुए हैं, उनका नया वर्जन भी किया हुआ है बहुत सारे गानों का। एक गाना है जिसको मैं आपको एक बार सुनाता हूँ, आप जस्ट जस्ट यू नो लिसन टू इट, आपको फील आएगा, मजा आएगा। ये ऐसा गाना है जिसको मैं किसी दिन सबसे बड़े स्टेज पे पहुंचूंगा तो ये गाना गाना चाहता हूँ वहां से। सुपर. एक मतलब ये हम लोग के बहुत पहले से एक ऐसी डायरी जो मतलब जिसमें हम आगे के अपने फ्यूचर देखते हैं उसमें ये लिखा हुआ है, ये समझिए आपकी, क्योंकि ये बहुत हम लोग के क्लोज है ये गाना, तो उससे तो वैसे ही मतलब अपना प्यार लगाव है। So do you also learn the language, let's say, you know, apart from the languages which you know when you have to sing folk songs? So do you also get into learning, take efforts of learning the language, or you write the lyrics in your own language and then play? Because you know what goes behind, you know, folk songs that because Bollywood is easy because you know you've been hearing for a while, so you know कभी कभी लिखने की भी जरूरत नहीं रहती. So what's the process? What's the homework goes behind? बिहाइंड लर्निंग अ न्यू लैंग्वेज और सिंगिंग अ न्यू सॉन्ग इन अ डिफरेंट लैंग्वेज इज लाइक, ये एक मतलब इस तरह से मेरे पास आती है, जैसे कोई फ्रेंड है किसी, मेरे काफी सारे दोस्त हैं अलग अलग जगह से इंडिया में जो अलग अलग लैंग्वेज में बात करते हैं, तो कुछ कुछ ऐसे होते हैं जैसे फेवरेट आर्टिस्ट जैसे रघु दीक्षित है, तो रघु दीक्षित इज फ्रॉम साउथ, तो उनका म्यूजिक हम इतनी बार सुन लिया कि आई डोंट नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट लैंग्वेज, बट वो वर्ड्स ना एकदम क्रिस्टल क्लियर, एकदम कुछ कुछ वर्ड्स याद हो गए हैं। जैसे कुछ तो ऐसा आर्टिस्ट की वजह से हो जाता है, जो बहुत फेमस जिन लोगों ने अपने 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 शहर का, अपने मतलब स्टेट का या फिर अपने रीजन का एक म्यूजिक जब बहुत पॉपुलर किया हुआ है तो वो तो आसान हो जाता है। बहुत सारे गाने ऐसे होते हैं जो दोस्तों के थ्रू आ जाते हैं कि यार फिर इसका मतलब क्या होता है। कुछ कुछ जैसे मैं बंगाली, जैसे मैं बंगाली लोगों के बहुत टच में रहा हूँ, मैं बंगाली, मेरे सर जो थे अभिजीत घोषाल सर, वो ही इज फ्रॉम कोलकाता बट वो बॉम्बे रहते हैं, लेकिन उनके घर में आना जाना तो बंगाली लैंग्वेज के वैसे टच में है। कुछ फ्रेंड्स ऐसे हैं जो म्यूजिशियन राजस्थान से हैं, तो राजस्थान का थोड़ा बहुत लैंग्वेज कभी कभार वो बात कर, तो ऐसा हो जाता है। तो फिर वहाँ का म्यूजिक भी हम लोग भी सुनाते हैं उनको अपना फोक म्यूजिक की, यार ये सुनो, हमें वो कुछ सुनाते हैं, फिर हम
फिर उसको बार बार सुनो और कभी उनसे हेल्प ले लो अगर कोई वर्डिंग में कुछ प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह से जैसे हिमाचल में मैं रहा हूँ तो हिमाचली और कुछ फ्रेंड्स भी हैं, तो ये सब गिव एंड टेक वाला टाइप कुछ रहता है ऐसा लैंग्वेज का कि सुनने सुनाने की बात है। कभी दो लोग बैठ जाए तो अलग अलग रीजन के तो अपने म्यूजिक के बारे में बातें होती हैं, तो फिर बहुत क्यूरियोसिटी होती है कि यार ये बड़ा अच्छा साउंड कर रहा है यार, मैं जरूर इसको ट्राई करूंगा। तो पूरा लैंग्वेज एकदम स्टार्टिंग से सीखने में तो कुछ ज्यादा मतलब कभी गौर नहीं किया क्योंकि बहुत मुश्किल है ना, एक एक चीज आप सीखो उसको प्रॉपर। बट हाँ हल्के जैसे बोलते हैं कि यार मुझे इसका मतलब बता कि हेलो कैसे बोलते हैं, यहाँ आओ कैसे बोलेंगे, या फिर ऐसी इस तरह की चीजें, तो आइडिया हो जाता है गानों में जो जो वर्ड होते हैं उनके मतलब पूछ वाछ के चल जाता है। If you have to but give... definitely मैं एक language जरूर सीखना चाहूंगा। कौन सा? मैं बंगाली, मेरे को बहुत ज्यादा मतलब रविंद्र संगीत करके होता है वो बहुत पसंद है, तो मैं उसमें कुछ अगर कभी सीखने का मौका मिले तो मैं जब मतलब जरूर इस चीज को सीखूंगा। If you have to give credits for your career till now and you know all the efforts which went in, kin ko dena chahte ho, your guru, teachers, you know, all friends, if you have to list down quick names. Credits for people behind your success, yeah, who supported you. First of all my parents, because un logon ne mujh pe vishwas rakha, trust kiya कि आई कैन डू समथिंग विथ म्यूजिक और कुछ एज अ म्यूजिक या फिर अपना दोनों पे ही मतलब इतना ट्रस्ट किया कि अच्छा आप अगर म्यूजिक परस्यू कर रहे हो तो अलाउ किया उस चीज के लिए और हम पे, क्योंकि विश्वास और ट्रस्ट रख के। तो सबसे पहले तो उन लोग को ही, क्योंकि बहुत सपोर्ट किया हमारे फैमिली ने हम लोग को म्यूजिक करने के लिए। फिर गुरु जिन जिन से हम लोग सीखे हैं, और फिर बाकी बहुत सारे ऑडियंस हैं जिन्होंने अप्रिशिएट किया तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि और कुछ करेंगे आगे। तो ये सब चीज़ सुपर, स्पेशली आई एम सरप्राइज्ड विद द पेरेंट्स यू नो, बिकॉज़ एक लड़का और यू नो वन ऑफ द किड्स यू नो गेटिंग इनटू म्यूजिक, दे आर लाइक ओके ठीक है, एक ये करना चाहता है, दूसरा जॉब करना चाहता है, ठीक है, यहाँ पे दोनों म्यूजिक में जाना चाहता है, यू नो इट्स लाइक यू नो कंप्लीटली द एंटायर इनकम इज एट स्टेक, सो यू नो दैट शुड बी टफ डिसीजन फॉर देम। दिखाने का एक चैलेंज भी है हम लोग को कि नहीं, हम लोग को करके करके ही दिखाना कि लोग ये बोलेंगे बस लोगों को अपना वीडियो नहीं दिखाना पड़े कि ये देखो हमारा नया सॉन्ग, लोग बोले कि ये वो लोग हैं जिनका गाना आया है। Super. Okay. God bless you with that. Okay. My final request of a song, you know, before we end the show, because it's almost close to an hour. So you're performing on a stage with a very large audience, you know, let it be corporate or, you know, a wedding or, you know, students. And there's a beautiful lady who comes on the stage and, you know, she's dancing to your tunes and you have to change the song. The next song has to be something describing the beauty of her. What song would you play? Okay. अरे अभी अभी प्यारा सा चेहरा दिखा है, जाने क्या कहूँ उस पे क्या लिखा है, गहरा समंदर दिल डूबा जिसमें घायल हुआ मैं, इस पल से उसने नैना दा क्या कसूर, मिल कसूर मिल कसूर, नैना दा क्या कसूर, एक कसूर वे कसूर, नैना दा क्या कसूर, वे कसूर वे कसूर, वे कसूर। दिल को हजार मुंह दे दागे पर बाजी निकला ये सबसे आगे, हुआ क्या है समझो, उत्पल ये तोड़े उत्पल ये भागे, बोरी हो जाए तो नैना जागे, हुआ ये है समझो, दिल दिल के मिलते साचे और खाचे जो है बनाता, उप
ऊपर से झांके बत्ती है ना है धूप ना कपूर ना कपूर नैना दा क्या कसूर वे कसूर वे कसूर नैना दा क्या कसूर वे कसूर वे कसूर ऐ तू तो बता दे वाव I never thought this song can be used like this because, you know, I what I've seen in the video is like, you know, he's blind and, you know, he's just talking, I mean, singing, you know, but never realized that this song can be used for describing a lady, you know, completely. You change the complete imagination from one location of a bar where, you know, a blind person is playing it. Now I understood the lyrics after you played it and, you know, we have got into a different location. But yeah, thanks a lot, Suraj. Maybe before we end the show, do you want to, you know, request anything to the audience or talk about the latest video, music video, which is up on your YouTube channel and about your YouTube channel to subscribe it? Yeah, बहुत ही मजा आएगा अगर जितने भी लोग subscribe कर रहे हैं. Recently हम लोगों ने महादेव के लिए एक महादेव जी के लिए लॉर्ड शिवा के लिए एक गाना compose किया है. हम लोगों ने लिखा है और उसको काफी प्यार मिल रहा है. इट्स गेटिंग व्यूज डे बाय डे और अभी 1 लाख आई थिंक 17-18,000 उसमें व्यूज हो चुके हैं. और अगर जितने भी लोग यहाँ पे देख रहे हैं अगर जस्ट गिव इट अ लिसन ना, आपको मजा आएगा. अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज शेयर करना, ये इससे बड़ी बात और कुछ नहीं है हमारे. Thank you, Suraj and Sanjay, for joining us and representing Indofusion. Awesome music, awesome melodies. अगर ये विथ यू नो स्मॉल सेटअप ऑफ यू नो जस्ट ऑनलाइन यू नो इंटरेक्शन एंड यू नो परफॉर्मेंस ऑनलाइन विथ नॉट सो यू नो गुड म्यूजिक और यू नो आई वुड से टेक्नोलॉजी और माइक्स एंड ऑल दैट इफ यू गाइज आर साउंडिंग सो गुड सो फ्रेंड्स यू नो डू वॉच देम ऑन देयर यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब टू देम टू एनकरेज देम बिकॉज दे आर देयर यू नो एंड दे डेफिनेटली वुड वेलकम मोर सपोर्ट. And, you know, thanks, friends, for joining us and watching this during the Saturday evening. And, Suraj, thanks a lot for playing those awesome music. And I really love the way you've tuned. And, friends, with none of these questions were planned. I mean, I was very spontaneous. So I was, you know, trying to check how this team does, you know, transform from one location to another, one situation to another, one category to another. And, you know, they've done an awesome job. And I love the songs which he's picked up. So thank you guys. Have an awesome, awesome career ahead. I would love to see you live someday when you're performing on the stage. I'll definitely be in the first row. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you guys. Have a great day. Bye-bye. Take care. Thank you. Bye.